السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللہ رب العزت کی توفیق سے ہمارے کورس آئیں قرآن سمجھیں شروع سے آخر تک انڈرسٹینڈ قرآن فرام بگننگ ٹو اینڈ کا لیول فور جاری و ساری ہے جس کا آخری چھٹا پارا 24واں پارا ہم شروع کرنے جا رہے ہیں آپ کے علم ہے کہ ہر لیول کے اندر ہمارے کل 24 اسباق ہوتے ہیں 6 پارے ہم پڑھتے ہیں ہر پارے کو 4 اسباق میں تقسیم کرتے ہیں تو کل 24 لیسنز ہوتے ہیں تو الحمدللہ آج ہم لیسن نمبر 21 پڑھنے جا رہے ہیں جس کے اندر ہم 24ویں پارے کے ابتدائی 5 صفحات کو پڑھیں گے جس میں سورۃ الزمر کی آیت نمبر 32 سے لے کر 75 تک پڑھ کر ہم اس سورت کو مکمل کریں گے تو یہ مکی سورت ہے آپ نے اس کی شروع کی 31 آیات کو پچھلے سیشن میں سنا تھا کورس کے مقاصد اور کورس کا تعارف آپ کے سامنے ہے تو چلیے جی سورۃ الزمر کی آیت نمبر 32 سے آج کی کلاس کا آغاز کرتے ہیں قرآن مجید کا صفحہ نمبر 462 ہے 24واں پارہ ہے اس کی اس پیج پر آیات 32 سے لے کر 40 تک کی آیات ہیں اللہ رب العزت نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فمن اظلم فمن پس کون اظلم زیادہ ظالم ہے ممن اس سے جو کذب علی اللہ اللہ پر جھوٹ باندھے اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے علماء کرام نے کہا اس کا جواب یہ ہے کہ لا احد اظلم منہ اس سے بڑا ظالم کوئی بھی نہیں مطلب اتنا بڑا ظالم کہ اللہ پر جھوٹ باندھ رہا ہے کیا مطلب جی مطلب اللہ کی طرف ایسی بات منسوب کرے جو اللہ نے نہیں فرمائی تو دیکھیں ہمیں کتنا متنبہ ہو جانا چاہیے سوشل میڈیا کا دور ہے بعض اوقات ہمارے سامنے یہ آتا ہے جی اللہ نے فرمایا اور آگے کوئی بھی بات لکھی ہوتی ہے اور آیت وغیرہ نہیں ہوتی اور ہم آگے اس کو پھیلائے جاتے ہیں کیونکہ وہ بات ہمیں ہمارے دل کو بڑی اچھی لگتی ہے بعض اوقات جو اس پوسٹ کے اندر جو پیغام ہوتا ہے ہم میں سے کسی کے ساتھ وہ معاملہ پیش آیا ہوتا ہے یا معاشرے کے اندر ہماری ایک اپنی آبزرویشن ہوتی ہے تو ہم فوراً سے اس کو شیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں تو یاد رکھیے گا یہ بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے کہ اللہ کی طرف وہ بات منسوب کی جائے جو اللہ نے نہیں فرمایا فمن اظلم ممن کذب علی اللہ اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے وکذب بالصدق اور سچ کو جھٹلائے کذبا تکذیب کرے جھٹلائے کس کو بالصدق کی سچ کو اذ جاءہ جب وہ اس کے پاس آئے جب وہ سچ اس کے پاس آئے تو اس کو ریجیکٹ کر دے جھٹلا دے الیس فی جہنم کیا نہیں ہے جہنم میں مثوا للکافرین کافروں کا ٹھکانہ تو کیا جہنم کافروں کا ٹھکانہ نہیں ہے تو بالکل جہنم ہی کافروں کا ٹھکانہ ہے مطلب وہ کافر جن کی کفر کی حالت میں موت ہو جاتی ہے فرمایا والذی جاء بالصدق تو وہ جو جاء دیکھیں جاء کا مطلب تو ہے آنا لیکن جب جاء کے بعد آ جاتا ہے با تو مطلب ہوتا ہے لانا والذی جاء بالصدق وہ جو سچ لایا وہ جو سچ کو لایا وہ صدق به اور اس نے اس کی تصدیق بھی کی اولئک هم المتقون یہی لوگ ہیں جو تقوی والے ہیں یہی لوگ ہیں جو متقی ہیں لہم ان کے لیے ہیں ما یشاؤون جو وہ چاہتے ہیں عند ربہم ان کے رب کے ہاں ذالک جزاء المحسنین یہی ہے احسان کرنے والوں کا بدلہ یہ جو خود بھی سچ کو یعنی یہاں پر جو اس سے مراد ہے والذی جاء بالصدق اس سے مراد کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو سچ کو لے کر آئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس پیغام کو جس دین کو لے کر آئے ہیں وہ حق اور سچ پر مبنی ہے جس میں جھوٹ کی کوئی آمیزش نہیں اور نہ اس کے اندر جھوٹ کی گنجائش ہے اللہ اکبر اور جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی یہی
तकवा वाले हैं, इनके दिलों में अल्लाह का डर है। अच्छा, उनका अल्लाह के यहाँ बदला क्या होगा? जो वो चाहेंगे उनके रब के पास उनके लिए वो होगा। और यही है एहसान करने वालों का बदला, उनकी जजा। क्यों है ये? लियुकफिर अल्लाह, ताकि अल्लाह दूर करे। कफ्फरा युकफिरु कज्जबा युकज्जिबु के वजन पर कफ्फरा युकफिरु, उसका मतलब क्या होता है जी? कफारा, दूर करे अल्लाह। अनहुम, उनसे क्या दूर करे? अस्वा अल्लजी आमिलू, वो बुरा। यस, अस्वा सून का मतलब होता है बुरा, अस्वा का मतलब सबसे बुरा। इसम तफदील, सबसे बुरा। अल्लजी, जो आमिलू, उन्होंने अमल किए, जो उन्होंने अमल किए अल्लाह उससे, यानी जो कुछ भी उसके अंदर बुराई या आजमाइश या ऐसी चीजें, अल्लाह उनसे दूर करे। वयज़िहुम, और अल्लाह उनको बदला दे। क्या बदला दे? अजरहुम, उनके बदले कैसे? भी अहसन अल्लज़ी, भी अहसन अल्लज़ी, सबसे बेहतरीन। जो कानू यअमलून, जो वो अमल करते थे, जो वो अमल करते थे, सबसे बेहतरीन अल्लाह उनको उसका बदला दे। तो जो उन्होंने, उनसे गुनाह वगैरह सरजद हुए, खताएं सरजद हुई, अल्लाह उन्हें दो डाले, अल्लाह उन खताओं को उनसे दूर कर दे, अल्लाह मुआफ कर दे, और उन्हें उनके अमाल का अल्लाह सबसे बेहतरीन बदला दे। अहसन इसम तफदील है। फरमाया अलैहिस्सल्लाहु बिकाफिन अब्दा, कि अल्लाह अपने बंदे को काफी नहीं है? कि अल्लाह अपने बंदे को काफी नहीं है? हाँ जी, तो चैट में जरा बताइए अलैहिस्सा का जवाब क्या होता है जी? चैट में बताइए जरा। अलैहिस्सा हो गया, या इसके अलावा कोई भी अरबी की ऐसी इबारत जिसमें, जिसके अंदर इस्तेफाम और नफ़ी एक साथ आ जाते हैं, मतलब उसके अंदर सवाल भी और नफ़ी भी हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, जो आबाद दुरुस्त हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बीसियों की तादाद में जो आबाद मौसूल हुए। अलबत्ता जो आप सब में सबकत ले जाने वाले हैं, तीन लोग जो सबकत ले जाने वाले हैं, वो हैं मोहम्मद कबीर अहमद और सिस्टर रफिया और अब्दुल कय्यूम कश्मीरी। बारकल्लाहु फीकुम, ये तीन लोग सबकत ले जाने वाले हैं। और उसके अलावा माशाल्लाह बहुत बीसियों जवाब मौसूल है, सबका जवाब दुरुस्त है। तो अलैहिस्सा का जवाब होता है बला, क्यों नहीं? अलैहिस्सल्लाहु बिकाफिन अब्दा, कि अल्लाह अपने बंदे को काफ़ी नहीं है, बला क्यों नहीं? अल्लाह अपने बंदे को काफ़ी है, अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काफ़ी है, अल्लाह की हिमायत, अल्लाह की मदद उनके लिए ये काफ़ी है। وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ, और वो आपको डराते हैं, खौफ दिलाते हैं, किसके साथ? بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ, उन लोगों के जरिए या उनके जरिए, مِن دُونِهِ, जो अल्लाह के अलावा हैं, मतलब जो गैरुल्लाह है अल्लाह के अलावा हैं, उनके साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डर और खौफ दिलाते हैं। وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ, जिसको अल्लाह गुमराह करे, فَمَا لَهُ مِن هَادٍ, कोई उसको हिदायत देने वाला नहीं। وَمَن يَهْدِ اللَّهُ, और जिसको अल्लाह हिदायत दे, फ़मा लहू मिन मुदिल, उसे कोई गुमराह करने वाला नहीं। जिसको आपके इल्म में है कि यही वो, ये जो आयत करीमा मैं यहदिल्लाहु या मैं युद्दिल्लाहु फ़मा लहू मिन हाद व मैं यहदिल्लाहु फ़मा लहू मिन मुदिल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खुतबा हाजा पढ़ते उसमें भी ऐसे ही अल्फाज होते, उसके अंदर भी ऐसे ही अल्फाज होते, इन्नल्हम्दलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनु, आगे चलकर मैं यहदिल्लाहु फला मुदिल्ला लहू व मैं युदिल्लहु फला हादिया लहू, वो बिल्कुल यही अल्फाज। तो अल्लाह से हमेशा हिदायत का सवाल करते रहना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ में ये दुआ भी थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वलआफाफ वलगिना। फरमाया अलैहिस्सल्लाहु, तो क्या अल्लाह नहीं है बेअज़ीज़िन ग़ालिब ज़िन्तिक़ाम, इंतकाम लेने वाला? कि अल्लाह गालिब इंतकाम, बदला लेने वाला नहीं है? ये कुफार जालिम लोग जो कुछ करते हैं, तो कि अल्लाह उसका बदला लेने वाला नहीं है? जरूर है। अल्लाहु अकबर। आयते करीमा 38, सूरतुल जुमर की आयत नंबर 38, बड़ी जरूरी आयत, और अक्सर मक्की सूरतों के अंदर इस तरह इस मफहूम की आयात आती हैं, पहले भी कई मरतबा आ चुकी हैं।
और ये आयत करीमा इस मफहूम की है कि अगर मुशरिकीन मक्का जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप इन मुशरिकीन मक्का से पूछिए इन्हें किसने पैदा किया तो ये कहेंगे हमें अल्लाह ने पैदा किया। ये क्या कहेंगे जी हमें किसने पैदा किया, हमें अल्लाह ने पैदा किया। मतलब मुशरिकीन मक्का ये बात मानते थे कि उनको पैदा करने वाली ज़ात, उनको रिस्क देने वाली ज़ात, कायनात का निज़ाम चलाने वाली ज़ात एक अल्लाह की ज़ात है। फिर अल्लाह के साथ शरीक क्यों ठहराते हो, दूसरों को शरीक क्यों करते हो, इबादत की फिर दुआएं क्यों दूसरों से मांगते हो, फिर नजरों नियाज क्यों दूसरों की देते हो, जानवर क्यों दूसरों के आगे कुर्बान करते हो, उनके नाम के चढ़ावे फिर क्यों चढ़ाते हो अगर तुम कहते हो एक अल्लाह पैदा करने वाला है। वो इसलिए करते थे, इसका जवाब गुजरा भी है, अभी इसी लेवल फोर में गुजरा हमारा जवाब। वो क्यों करते थे कि हम इनकी इबादत इसलिए करते हैं कि ये हमें अल्लाह के करीब कर देंगे। मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा, ये हमें अल्लाह के करीब कर देंगे, हम तो इस तरह से इनकी इबादत करते हैं। तो ये वही मफहूम है। फरमाया वला इन सअलतहुम, और अगर आप उनसे सवाल करें मन खलक़स समावाति वल अर्दा, किसने पैदा किया है आसमानों और जमीन को, लयकूलुनल्लाह, अलबत्ता वो जरूर कहेंगे अल्लाह, अल्लाह ने। ताकीद है, देखें यकूलू के शुरू में लाम है आखिर में नून ताकीद का है, अलबत्ता वो जरूर कहेंगे अल्लाह, अल्लाह ने पैदा किया। कुल, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए, अफरअईतुम, क्या ख्याल है तुम्हारा, मा तदऊना, जिसे तुम पुकारते हो, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा, अल्लाह के अलावा जिसे तुम पुकारते हो, इन अरादनी अल्लाह, अगर अल्लाह मुझे इरादा करे बिदुरिन, तकलीफ देने का, अगर अल्लाह मुझे तकलीफ देने का इरादा करे, हल हुन का शिफा तो दुर्रही, तो क्या वो उसकी तकलीफ को का शिफा दूर करने वाले हैं, ये जिन की तुम इबादत करते हो, क्या अगर अल्लाह मुझे तकलीफ देना चाहे तो क्या ये सब मेरी तकलीफ को दूर करने वाले हैं। सेकंड, औ अरादनी, या अल्लाह मुझे इरादा करे भी रहमतिन, कोई रहमत नेमत, अल्लाह मुझ पर कोई फजल करने का इरादा करे, हल हुन मुमसिका तो रहमती, तो क्या ये उस अल्लाह की रहमत को पकड़ने वाले हैं, रोकने वाले हैं, अमसक युमसिकू से इसम फाइल है मुमसिकुन, मोनस है मुमसिकतुन और मोनस की जमा है मुमसिकात, तो क्या ये जो तुम्हारे बुत है माबूदाने बातिला, क्या ये अल्लाह की रहमत को रोकने वाले हैं, मतलब अल्लाह अगर मुझे तकलीफ देना चाहे तो क्या ये तकलीफ को दूर कर सकते हैं, और अगर अल्लाह मुझ पर एहसान करना चाहे तो क्या ये एहसान को रोक सकते हैं। तो यकीनन उनका जवाब किस में है, नफी में नहीं, इनके पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं है, इनके पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं है। और याद रखिएगा ये आयत करीमा कोई सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के लिए नहीं, हर दौर के लिए। अगर आज भी कोई शिर्क करते हैं तो उसे यही कहा जाएगा कि जिनकी तुम इबादत करते हो, चाहे वो कोई कब्र है या साहिब कब्र है, वो कोई पत्थर है, दरख्त है, अगर अल्लाह मुझे तकलीफ देना चाहे तो क्या ये तकलीफ को दूर कर सकते हैं, अगर अल्लाह मुझ पर एहसान करना चाहे तो क्या ये अल्लाह के एहसान को रोक सकते हैं। जी जो भी गैरुल्ला, देखिए ये जो अल्फाज है ना मिन दून इल्ला, बड़े यानी इन अल्फाज के अंदर अमूम है, अफरअईतुम मा तदऊना मिन दून इल्ला, अल्लाह के अलावा जिसकी भी तुम इबादत करते हो, जिसको तुम पुकारते हो, इसके अंदर हर कोई आ जाता है, हर वो जिसकी अल्लाह के अलावा इबादत की जाती है वो दून अल्लाह, दून अल्लाह के अंदर आ जाते हैं अल्लाह के अलावा। कुल, कह दीजिए, हस्बी अल्लाह, मुझे अल्लाह काफी है। अल्लाह कितनी प्यारी आयत है, हस्बी अल्लाह, मुझे अल्लाह काफी है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए कि मुझे अल्लाह काफी है, अलैही उसी पर, यतवक्कलुल मुतवक्किलून, तवक्कुल करने वाले उसी अल्लाह पर तवक्कुल करते हैं, तवक्कल यतवक्कल उसे इसम फाइल है मुतवक्किलून और यतवक्कल फेल मुजारे है, तवक्कुल करने वाले उसी अल्लाह पर ही तो तवक्कुल करते हैं, तो मतलब मैं भी मुतवक्किल हूँ, मैं भी अल्लाह पर तवक्कुल करने वाला हूँ और अल्लाह मुझे काफ़ी है। कुल, कह दीजिए, या कौमी, ए मेरी कौम,
اعملوا عمل کرو على مكانتكم اپنی جگہوں پر اے میری قوم اپنی جگہوں پر عمل کرو انی عاملون بے شک میں بھی عمل کرنے والا ہوں فسوف تعلمون پس ان قریب تم جان لو گے کیا جان لو گے من یأتیہ کس کے پاس آئے گا عذاب عذاب یخزیہ جو اسے رسوا کرے گا ان قریب تم جان لو گے فسوف تعلمون من یأتیہ عذاب کس کے پاس ایسا عذاب آئے گا یخزیہ جو اسے رسوا کرے گا ویحل علیہ اور اس پر اترے گا عذاب مقیم ہمیشہ رہنے والا عذاب ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا کہ کس کے پاس رسوا کرنے والا عذاب آئے گا اور کس کے پاس ہمیشہ رہنے والا عذاب اس پر اترے گا اللہ اکبر تو اے میری قوم کے لوگوں تم عمل کرو اپنی جگہوں پر میں بھی عمل کرنے والا ہوں اگر تم میری بات کو نہیں مانتے تو چلو آنے والے وقت میں پتہ چل جائے گا کہ عذاب کا مستحق کون ٹھہرتا ہے چلتے ہیں جی صفحہ نمبر 463 کی طرف چوبیسواں پارہ ہے چوبیسویں پارے کا صفحہ نمبر 2 ہے جس میں آیات 41 سے لے کر 47 تک کی آیات ہیں فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ بے شک ہم نے نازل کی عَلَيْكَ آپ پر الْكِتَابَ کتاب لِلنَّاسِ تمام لوگوں کے لیے بِالْحَقِّ حق کے ساتھ بے شک ہم نے آپ پر کتاب اتاری اور یہ کتاب تمام لوگوں کے لیے ہے اور یہ کتاب حق کے ساتھ اللہ نے اتاری فَمَنِ اهْتَدَى پس جس نے ہدایت پائی فلی نفسی ہی تو وہ اس کی اپنی جان کے لیے ہے وَمَنْ ضَلَّ اور جو گمراہ ہوا فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا تو اس کی گمراہی بھی علیہا اس کی اپنی جان پر ہے مطلب اگر کوئی ہدایت کو ایکسیپٹ کرے گا تو اس کے اپنے لیے کا فائدہ ہے اور اگر کوئی گمراہ ہوگا تو وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچائے گا فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا اس کی گمراہی بھی اس کی اپنی جان پر ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا وما انت اور نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم علیہم ان پر بھی وکیل نگبان آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی پریشانی نہ کریں آپ ان پر نگبان نہیں ہیں فرمایا اللہ ہی ہے یتوفل انفس حین موتہا جو کہ جانوں کو فوت کرتا ہے موت دیتا ہے کب حین موتہا ان کی موت کے وقت اللہ یہ جو نفسوں کو فوت کرتا ہے ان کی موت کے وقت دیکھیں میں نے ترجمہ کیا کیا اللہ ہی ہے اب میں نے یہ تاکید کے ساتھ ترجمہ کیوں کیا اپنے ذرا انڈرسٹینڈ قرآن کی لیول 4 لیول 5 میں چلے جائیں آپ نے جملہ فعلیہ کے بارے میں پڑھا تھا جملہ فعلیہ کی جو ترتیب ہوتی ہے اس کی سیکوینس یہ ہوتی ہے کہ پہلے فعل آتا ہے ورب پھر فائل آتا ہے سبجیکٹ اور پھر مفعول آتا ہے آبجیکٹ جب یہ ترتیب چینج ہوتی ہے نا تو خاص اس سنٹینس میں آپ کوئی میننگ لانے کے لیے ترتیب چینج کر دیں تو دیکھیں ہونا چاہیے تھا یتوف اللہ اللہ فوت کرتے ہیں الانفس جانوں کو لیکن نہیں ہم نے لفظ اللہ جو کہ یہاں پر سبجیکٹ تھا اس کو ہم فعل سے پہلے لے آئے اللہ یتوف الانفس اللہ ہی فوت کرتا ہے جانوں کو اللہ کے علاوہ کوئی موت و حیات نہیں دے سکتا اللہ ہی فوت کرتا ہے نفس ان کی جمع ہے انفس جانوں کو حین موتہا ان کی موت کے وقت واللتی اور وہ جو لم تمت نہیں مرتی فی منامہا اپنی نیند کی حالت میں مطلب نیند کی حالت میں بعض نیند کی حالت میں بھی اللہ رب العزت ان کی یعنی انہیں دنیا سے اللہ بالکل بے خبر کر دیتا ہے اسی وجہ سے نیند کو بھی وفات صغرا کہا گیا نیند کو بھی کیا کہا گیا وفات صغرا اب کیا ہوتا ہے بعض بندے بالکل صحیح سوتے ہیں لیکن اللہ کیا فرمایا فَيُمْسِكُ پس اللہ روک لیتا ہے اللہ تھی وہ جو قضا علیہ الموت جس پر اللہ نے موت کا فیصلہ کر دیا ایک بندہ بالکل صحیح سلامت سویا اللہ نے اس کو فوت کیا یہ وفات صغرا ہے روح واپس آنی ہے بندہ اٹھ جانا ہے لیکن جس کو اللہ قضا علیہ الموت جس پر اللہ موت کا فیصلہ کر لے یمسک اللہ اس کو روک لیتا ہے وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى اور دوسری کو اللہ بھیج دیتا ہے مطلب جس کی ابھی زندگی ہے اللہ اس کو بھیج دیتا ہے کب تک الٰ اجل مسمى ایک مقرر وقت تک مسمى کا لفظ کئی مرتبہ گزرا مقرر طے شدہ کے معنی میں ایک طے شدہ وقت تک اللہ ان کو اس کو اس
उसको भेज देता है, लौटा देता है कि ठीक है नींद से जागो उठ जाओ जब तक तुम्हारा वक्त है दुनिया में गुजारो। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन यतफक्करून, तफक्कुर करने वाली कौम के लिए इसमें बड़ी निशानियां हैं। नींद के अंदर भी गौर व फिक्र करने वाली कौम के लिए बड़ी निशानियां हैं। फरमाया अमित तखदू मिन दूनिल्लाही, या उन्होंने बना लिए हैं अल्लाह के अलावा शुफ़ा सिफारशी, शफी उनकी जमा है शुफ़ा, या उन्होंने अल्लाह के अलावा कोई सिफारशी बना लिए हैं। कुल कह दीजिए अवलौकनू, अगरचे वो हों ला यमलिकूना शैअन, किसी चीज की मलकियत ना रखते हों, वला याकिलून और ना ही अकल रखते हों, अगरचे वो जिन्हें उन्होंने शुफ़ा बनाया है सिफारशी बनाए हैं ना उनकी कोई मलकियत है ना उन वो अकर रखते हैं, इनको सिफारशी बनाया है। देख लीजिए ना दुनिया के अंदर भी आप जिसको अपनी सिफारिश करने के लिए मुंतखब करते हैं वो कोई आम बंदा तो नहीं होता है जी, कोई आम बंदा तो नहीं होता। तो अल्लाह ने फरमाया कि इन्होंने जो सिफारशी बनाए हैं कानू ला यमलिकूना शैयन, कोई मलकियत नहीं रखते, वला याकिलून अकल भी नहीं रखते, वो तो गैर आकिल हैं, क्या उनको ये शुफा समझते हैं। कुलिल्लाही शफाअतु जमीअ, कह दीजिए सारी की सारी शफात अल्लाह ही के लिए है। अल्लाह अकबर, शफात अल्लाह ही के लिए। यहां पर शफात के ताल्लुक से दो बातें हमेशा जहन में रखा करें, शफात के ताल्लुक से दो बातें। आयतल कुर्सी की आयत के मुताबिक मन दल्लदी यशफा आइंदहु इल्ला बिइज़्निही, मन दल्लदी यशफा आइंदहु, कौन है जो उसके पास किसी की सिफारिश कर सके, इल्ला बिइज़्निही, मगर उस अल्लाह की इजाजत से। मतलब ये कि जिसको सिफारिश का इख्तियार मिलेगा अल्लाह के हुक्म से मिलेगा, अल्लाह का हुक्म नहीं है तो कोई किसी की सिफारिश भी नहीं कर सके। अंबिया रसूल अल्लाह के नेक बंदे गुनाहगारों की सिफारिश करेंगे, बिल्कुल हक है, लेकिन कब करेंगे, जब अल्लाह का हुक्म उन्हें होगा। अल्लाह ने किसको इजाजत देनी है, हुक्म देना है, ये अल्लाह बेहतर जानता है। हम यकीन के साथ कह सकते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार दिया जाएगा, दीगर अंबिया रसूल अल्लाह के नेक बंदों को, लेकिन हम किसी अंबिया रसूल के अलावा किसी शख्स का नाम लेकर यह नहीं कह सकते कि क़यामत के दिन ये सिफारिश करेगा क्योंकि ये बड़ा नेक है। हमें क्या पता कि वो नेक है या नहीं, वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है उसकी, अल्लाह बेहतर जानता है उसके राजों को और उसकी ऐलानिया चीजों को। तो ये शफात के ताल्लुक से पहली बात है, जिसको सिफारिश करने का इख्तियार दिया जाएगा वो भी अल्लाह के हुक्म से है, और जिस बंदे के लिए इख्तियार दिया जाएगा कि इसकी सिफारिश, वो भी अल्लाह के हुक्म से है। ये नहीं होगा कि सिफारिश करने वाले जिसको चाहेंगे अपनी मर्जी से सिफारिशें करते रहेंगे, नहीं, जिसकी सिफारिश होगी वो भी अल्लाह के हुक्म से ही हो, करने वाले भी अल्लाह के हुक्म के पाबंद हैं, जिनकी की जाएगी वो भी अल्लाह के हुक्म के पाबंद है। अल्लाह अकबर, सिफारिश के बारे में ये अकीदा है। तो सारी की सारी सिफारिश अल्लाह ही के लिए है शफाअत। लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, उस अल्लाह के लिए आसमानों और जमीन की बादशाहत है। सुम्मा इलैही तुरजाउन, फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे, फेल मजहूल है, तुरजाउन तुम लौटाए जाओगे। अल्लाहु अकबर। मुशरिकीन मक्का का एक रवैया और उनकी एक बदअखलाकी बयान होने वाली है, और दौरे जदीद के अंदर, मौजूदा जमाने के अंदर भी आप इस चीज का मुशाहिदा कर सकते हैं। बड़ी खूबसूरत आयत करीमा, इस पर जरा गौर कीजिए, और इस आयत करीमा को पढ़कर यकीन जाने के वही आयत करीमा जहन में आती है कि वमा कदर अल्लाह हक कदर ही, अल्लाह के बंदों ने अल्लाह की कदर की नहीं जैसे उसकी कदर करने का हक था। हमने अपने रब को पहचाना ही नहीं, हमने अपने रब की कदर की नहीं जैसे उसकी कदर, उसका मुकाम मरतबा था। आयत सुनिए, व इदा, और जब जिक्र अल्लाहु, अल्लाह का जिक्र किया जाता है, वहदहु उस अकेले का, इश्मा अज्जत, मुझे समझ नहीं आ रही, यानी इस लफ्ज का आपको उर्दू में क्या तर्जमा बताया जाए, तर्जमा तो मेरा ख्याल है नहीं हो सकता, लेकिन इस लफ्ज का मफहूम सुनिए। इंसान के दिल में किसी के लिए नफरत के या नापसंदीदगी के जज्बात पाए जाएं और उन जज्बात के असरात उसके चेहरे पर दिखाई दें, चेहरे पर
नापसंदीदगी के असरात, वो जो जाहिर होना होता है उसको कहते हैं इश्मा अज्जत। और जब अल्लाह अकेले का जिक्र किया जाता है, इश्मा अज्जत कुलूबुल्लदीना, उन लोगों के दिल बिगड़ जाते हैं या नफरत से भर जाते हैं, ला युमिनूना बिलआखिरा, जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते उनके दिल नफरत से भर जाते हैं। वइज़ा ज़ुकिरल्लाह वइज़ा ज़ुकिरल्लदीना, और जब उनका जिक्र किया जाता है मिनदूनी ही, जो उस अल्लाह के अलावा हैं, इज़ा हुम यस्तबशिरून, तो फिर बड़े खुश हो जाते हैं। मतलब जब अल्लाह अकेले का जिक्र किया जाता है तो उनके चेहरों की हालत बदलना शुरू हो जाती है, और जब अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह का भी जिक्र किया जाता है तो इदा हुम यस्तबशिरून, बड़े खुश होना शुरू हो जाते हैं, बड़े खुश होना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह, बाज मुसलमानों की ऐसी इज्तिमाआत हैं, मजलिसें हैं, आप उनकर जा उनमें जाकर एक अल्लाह की इबादत का जिक्र करें कि आप सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें, यकीन जाने कि वो आपको मारने के लिए दौड़ेंगे कि आप ये कैसी बात कर रहे हैं आप ये। और मेरा ख्याल है कोई दो साल पहले सोशल मीडिया पर एक ऐसा क्लिप भी वायरल हुआ था, कोई ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, एक दो साल पहले एक सोशल मीडिया के बहुत एक बड़ा स्टेज है, सारे दीनदार बंदे, चेहरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत वाले, और उस पर एक नौजवान ने खड़े होकर ऐसे अल्फाज कहे कि देखें आपके हम सब के हालों की इसलाह करने वाला एक अल्लाह है, हमारी बिगड़ियां बनाने वाला अल्लाह है, मुश्किल में काम आने वाला अल्लाह है। अभी उसने ये चंद कलिमात कहे थे, हमारी मदद करने वाला अल्लाह है, बस वो एक उसमें कहता जा रहा था, और वहीं से चंद लोग उठे और उससे माइक खींच लिया और इंतहाई गुस्सा किया कि आप ये क्या कह रहे हैं। अल्लाह, एक अल्लाह अकेले का जिक्र किया जाए तो उनके दिल नफरत से भर जाते हैं, नागवारी महसूस करते हैं, नागवारी महसूस करें, और जब दूसरे लोगों का भी जिक्र किया जाता है तो तब तो बड़े खुश हो जाते हैं। गैरुल्लाह का जिक्र किया जाए, जी फलां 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 भी है जिससे मांग सकते हैं, जिसकी इबादत कर सकते हैं, गैरुल्लाह का जिक्र किया जाए, यस्तबशिरून, तो बड़े खुश हो जाते हैं। अल्लाह, तो देखें फिर वो आयत करीमा जहन में आती है ना, कौन सी आयत करीमा जी, मा कदरुल्लाह हक़ कद्र ही, इन्होंने अपने रब की कदर की ही नहीं, अपने रब को इन्होंने पहचाना ही नहीं, अल्लाह की कदर की नहीं, हक़ कद्र ही, जैसे उसकी कदर करने का हक था। अब जब मामला ये है तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी रबूबियत के दलाई दिए, कुलिल्लाहुम्मा, कह दीजिए अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, फातिरस समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन के पैदा करने वाले, आलिमिल गैब वश्शहादा, छुपी और जाहिरी बातों का इल्म रखने वाले, अंत तहकुमु, तू फैसला करेगा, बैन इबादिका, अपने बंदों के दरमियान, फी मा कानू फीही अख्तलिफून, जिसके अंदर वो अख्तिलाफ किया करते थे, माजी इस्तिमरारी, ए अल्लाह तू पोशीदा और जाहिरी एलानिया तमाम बातों को जाने वाला है, अल्लाह तू ही क़यामत के दिन अपने बंदों के दरमियान फैसला करेगा जिसमें वो इख्तलाफ किया करते थे दुनिया में। वलो अन्ना लिल्लदीना ज़ालमू, अच्छा क़यामत के दिन क्या हालत होगी जी, वलो, और अगर अन्ना ये के लिल्लदीना, उन लोगों के लिए जिन्होंने ज़ालमू ज़ुल्म किया, मा फिल अर्दी, जो कुछ जमीन में है, जमीन सब का सब, वह मिसलहू, और उसी की मानित, माहू, उसके साथ, अगर उन बंदों के लिए हो जिन्होंने जुल्म किया, क्या हो जी, जो कुछ जमीन में है उतनी उनकी मलकियत हो, ना सिर्फ उतनी बल्कि वह मिसलहू माहू, और उस जितना उसके साथ, जमीन के जितने खजाने हैं ये भी उनकी मलकियत में हो, और इतने खजानों जितने और खजाने उनकी मलकियत में हो, लफ्त दो भी ही, वो उसको फिदिया दे दें, लफ्त दो अलबताओ फिदिया देंगे भी ही उसका, किसके बदले में, मिनसू इल अजाबी, बुरे अजाब के बदले में, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, क़यामत के दिन का जो अजाब होगा उस अजाब के बदले में ज़मीन के ख़जाने भी अगर उनके मलकियत में होना तो वो भी फिदिया देकर अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करें। व बदा लहुम, कई मरतबा ये चैप्टर गुजरा, बदा यबदू, दआ यदउ के वजन पर, व बदा लहुम मिन अल्लाह, और उनके लिए जाहिर हो जाएगा अल्लाह की तरफ से, मा लम यकुनू यहतसिबून, जिसका वो गुमान भी नहीं रखते थे, मा लम यकुनू, नहीं थे वो यहतसिबून, जिसका वो गुमान रखते, जिसका वो गुमान भी नहीं रखते थे ना, उनके लिए अल्लाह की तरफ से वो चीज़ें जाहिर हो जाएंगी।
जी तो सफ़र नंबर 464 है, 64 है, ज़रा इसके मौजूआत को एक मरतबा देख लीजिए अच्छी तरह से। जी बारकल्लाहु फीकुम। वलो अन्ना का मीनिंग है, वलो का मतलब और अगर, अन्ना ये के, वलो अन्ना और अगर, ये के लिल्लदीना उन लोगों के लिए जिन्होंने जुल्म किया, जो कुछ ज़मीन में है जमीन सब का सब, व मिथलहु मा'हु जितना होता तो वो उसको फिदिया देकर अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करते, मतलब ये कहते कि ये सब कुछ हम उसके बदले में दे देंगे, बस आज अजाब से हमें छुटकारा मिल जाए। चले जी चलते हैं सवाल नंबर 464 की तरफ, 24वां पारा है और इस पर आयात हैं 48 से लेकर 56 तक की। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वह बदा लहुम और जाहिर हो जाएगा उनके लिए सय्यातू बुराइयां माँ का सबू जो उन्होंने कमाया, जो उन्होंने कमाया उसके जो बुरे बदले हैं वो उनके सामने जाहिर हो जाएंगे। वह हाका बिहिम और उनको घेर लेगा, क्या घेर लेगा जी, माँ कानू बिही यस्तहज़िऊन जो वो इस्तेहज़ा किया करते थे, जो वो मजाक उड़ाया करते थे वही मजाक आकर उनको घेर लेगा। हा का भी इनकी इस्तिला भी कई मरतबा इस्तेमाल हुई है, क्या मतलब होता है जी, मतलब जो उनके कोई क़यामत के दिन कोई दूसरा आकर उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, उनके अपने आमाल ही या उनका अपना जो इस्तेहज़ा था दुनिया में वही आकर उनको घेर लेगा। हा का भी इंसान का एक रवैया, इससे पहले भी मक्की सूरतों में कई मरतबा बयान हुआ, अभी भी बयान होने जा रहे हैं, फ़ाइदा मसल इंसान दुर्रन और जब पहुंचती है इंसान को दुर्रन तकलीफ, जब इंसान को तकलीफ पहुंचती है दाना वो पुकारता है हमें, सुम्मा फिर इदा खवल ना हूं हम बदल देते हैं उसको नेमत मिना अपनी तरफ से नेमत, या फिर हम उसके मतलब उस तकलीफ के बदले में उसे अता करते हैं अपनी तरफ से नेमत। मतलब एक इंसान पर जब तकलीफ आती है तो कहता है दाना, वो हमें पुकारता है सुबह शाम लेटे उठते बैठते जागते, फिर जब उस तकलीफ को हम दूर कर देते हैं तो फिर उसका रवैया क्या होता है, काल कहता है, इंसान कहता है इन्नमा उतीतुहु ये तो बस मुझे दिया गया है अला इल्मिन मेरी इल्म मारिफत मेरे नॉलेज की बुनियाद पर दिया गया है, ये जितना आज कुछ मेरे पास है ना ये सब मेरी ही वजह से मुझे मिला है, ये बस इसमें अल्लाह का कोई फजल अल्लाह की रहमत का अमल दखल नहीं है, बस ये मेरी मेहनत मेरा नॉलेज मेरा इल्म है मेरी मारिफत है। अल्लाह तो बताइए मुआशरे के अंदर अक्सर इंसानों का ये रवैया होता है या नहीं, परेशानी के अंदर जुड़ जाते हैं अल्लाह को पुकारने में और जब परेशानी दूर होती है तो फिर कहते हैं ये तो हमारी अपनी वजह से हमें दिया गया है। अल्लाह अल्लाह ने फरमाया ये जो जिसको वो नेमत समझ रहे हैं ये उनके लिए जाहिर बात है नेमत या फजल तो नहीं बल्कि ही या फितना तुम ये उनके लिए आजमाइश है, ये जो नेमत है ये उनके लिए असल में आजमाइश बन चुकी है, हर वो नेमत जिस पर इंसान अल्लाह का शुक्र अदा ना करे वो आजमाइश है। वलाकिन्ना अक्सरहुम और लेकिन उनके अक्सर ला यालमून इल्म नहीं रखते, उनके अक्सर इल्म नहीं रखते। कद काल हल्लदीना तहकीक कहा यही बात अल्लदीना उन लोगों ने जिन्होंने मिन कबलिहिम जो उनसे पहले थे, यही बात उन्होंने भी कही जो उनसे पहले थे, फमा अगना अनहुम पस नहीं किफायत किया उन्हें, मा कानु यक्सिबून जो वो कमाई करते थे, जो वो कमाइयां करते थे ना उसने उन्हें कोई किफायत नहीं किया, मतलब पहले लोगों ने भी ऐसे ही कहा था
जब अल्लाह का अजाब आया तो उनकी कमाइयों ने उन्हें किफायत नहीं किया। कोई अगना का मतलब है फायदा देना, मतलब उनकी कमाइयों ने उन्हें कोई फायदा नहीं दिया, उन्हें किफायत नहीं किया। फमा अगना अन्हुम मा कानू यक्सिबून फअसाबहुम, पस पहुंची उन्हें सय्यातु मा कसबू, वो बुराइयां जो उन्होंने कमाया था। वल्लज़ीना ज़लमू, और वो लोग जिन्होंने जुल्म किए, मिन हाउलाई, इन लोगों में से, सयुसीबुहुम, अन करीब उन्हें पहुंचेगा, क्या पहुंचेगा, जिससे ये आतुमा कसबू, उसकी बुराइयां जो उन्होंने कमाया। मतलब बार बार ये बात देखिए तीसरी मरतबा आ रही है, मतलब क़यामत के दिन जो उन्हें अजाब पहुंचेगा उसके अंदर वो किसी को कसूर वाट ना ठहराएं, क्योंकि ये अजाब, ये बुरा बदला असल में उनके दुनिया के बुरे अमाल का नतीजा है। वमा हुम बिमुअजिज़ीन, और वो उसको आजीज करने वाले नहीं होंगे। क्या मतलब, यानी वो जो बदला उन्हें दिया जाएगा उस बदले को वो दुनिया के अंदर बाज़ औक़ात वो दूसरों को आजीज कर देते थे अपनी कुव्वत अपनी पावर के जरिए, क़यामत के दिन कोई किसी को आजीज नहीं कर सकेगा, ये भी अल्लाह के अज़ाब को आजीज नहीं कर सकेंगे। वमा हुम बिमुअजिज़ीन, अवलम यअलमून, क्या उन्होंने नहीं जाना, अन्नल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ा, ये कि अल्लाह रिज़्क़ को फैलाता है, लिमन यशा, जिसके लिए चाहता है, वह यक़दिर, और अल्लाह तंग करता है, अल्लाह जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ को फैलाता है, जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ को तंग करता है। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमी युमिनून, बेशक इसमें अलबत्ता निशानियां हैं उस कौम के लिए जो ईमान रखती है। अहले ईमान के लिए इसमें क्या है जी, निशानियां हैं। अहले ईमान के लिए इसमें क्या है, निशानियां। कुल, कह दीजिए, या इबादी अल्लदीना, ए मेरे वो बंदो जिन्होंने असरफू अला अनफुसिहिम, अपनी जानों पर इसराफ किया है। इसराफ कहते हैं जी हद से बढ़ना, मतलब अपनी जानों पर वो अपने अपने साथ मामला करने में हद से बढ़ चुके हैं। क्या मतलब हद से बढ़ चुके हैं, मतलब इस जान को अल्लाह ने पैदा किया था, आपने इसको अल्लाह की इताअत फरमाबरदारी में लगाना था, लेकिन आपने अपने आप पर इसराफ किया, हद से बढ़ गए। ए मेरे वो बंदो जिन्होंने अपने आप पर इसराफ कर दिया है, उनसे कह दीजिए, ला तक़नतू, ना तुम मायूस हो, मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो जाओ। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, यग़फिरुद्दुनूब जमीअन, अल्लाह सब के सब गुनाहों को मुआफ़ करता है। अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो जाओ, एक मरतबा अल्लाह से तोबा तो करके देखो, एक मरतबा अल्लाह से तोबा तो करके देखो, अल्लाह सब गुनाहों को मुआफ़ करते हैं, बशर्त ये कि अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए, गिड़गिड़ाया जाए उसके सामने। चार शरूत है सच्ची तोबा की, गुनाह जिस पर आप तोबा करें उसको छोड़ें, उस पर आप नादिम हैं मुस्तकबिल में ना करने का पुख्ता अज़म करें, और अगर अल्लाह के बंदों के साथ उसका ताल्लुक है तो उस हक को वापस करें या मुआफ़ी मांगें। अब देखें अल्लाह की रहमत का जिक्र है तो अल्लाह की सिफात भी देखिए, इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, पीछे जहाँ पर अल्लाह के अजाब का जिक्र था तो अज़ीज़ुन ज़ुंतिकाम, अज़ीज़ इंतकाम या ज़ुंतिकाम की सिफत आई, यहाँ पर अल्लाह की रहमत का जिक्र है तो इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वो मुआफ़ करने वाला रहम करने वाला है। मजीद क्या कर रहे हैं जी, वह अनीबु इला रब्बिकुम, और अपने रब की तरफ झुक जाओ। अनाब युनीबु, अकाम युकीमु के वजन पर है, असलम युस्लिम उसे कमजोर बाब है, अनीबु फेल अमर, और झुक जाओ इला रब्बिकुम अपने रब की तरफ। वह असलिमु लह, और उस अल्लाह के फरमाबरदार बन जाओ, असलिमु फरमाबरदार बन जाओ लहू उसके। कब, किस दिन से पहले, मिन कबली, इससे पहले, ये कि तुम्हारे पास अजाब आ जाए, तो जब अजाब आएगा तो क्या होगा, सुम्मा फिर ला तुनसरून, तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। जब अल्लाह का अजाब आएगा तो ला तुनसरून फेल मजहूल है नसर यंसुर से, फिर तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। फिर ये मत समझो कि अब अजाब के बाद कोई हमें उस अजाब से बचा लेगा या अल्लाह की तरफ से हमारी कोई मदद वगैरह की जाएगी, नहीं, जब अजाब आ जाएगा फिर तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। वत्तबिउ, और इत्तिबा करो, इत्तबिउ और इत्तिबा करो फेल अमर, कैसे इत्तिबा करनी है, अहसन, सबसे बेहतरीन तरीके के साथ इत्तिबा करो, मा उन्जिला, जो नाजिल किया गया है, इलैकुम, तुम्हारी तरफ, मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, जो तुम्हारी तरफ तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल किया गया है उसकी
सबसे अच्छी तरह इत्तिबा करो। किस दिन से पहले? मिन कबली अय्यातियकुम, ये के उस दिन से पहले, अय्यातियकुम ये के आ जाए कुम तुम्हारे पास, अल अज़ाबु अज़ाब, बग़तन अचानक, व अंतुम ला तशऊरून, और तुम शऊर भी ना रखते हो। तुम इत्तिबा करो बहुत अच्छे तरीके के साथ, इस इत्तिबा करो उस दिन से पहले कि अल्लाह का अजाब अचानक आ जाए और तुम शऊर भी ना रखते हो। अंतकूल नफ्सुन, ये कि कोई जान कहे, या हसरता, हाय अफसोस, अला मा फरतु फी जंबिल्लाह, जो मैंने कमी की थी। फर्रता युफर्रितु का मतलब क्या होता है? कमी करना। उर्दू में जो आप बोलते हैं ना इफरातो तफरीद, इफरातो तफरीद, इफरात का मतलब मुबालगा करना, तफरीद का मतलब कमी करना। तो ये कि कोई जान कहेगी, मतलब वो जब अचानक अजाब आ जाएगा या अजाब आ जाएगा अचानक, तो क्या होगा? तखुला नफ्सुन, ये कि कोई जान के, या हसरत, हाय अफसोस, ओए मेरी हसरत, किस चीज पर? अलामा फरतु फी जंबिल्लाह, जो मैंने अल्लाह की कुर्बत में, मतलब अल्लाह के करीब होने में, जो मैंने कमी कोताही से काम, जो मैंने कमी कोताही की, मेरे पास मौका था कि मैं अपने रब के करीब हो जाता, तो जो मैंने कमी कोताही की अल्लाह की कुर्बत में, उस पर हसरत है आज। वह इन कुंतु, और अगरचे मैं हूं, या अगरचे मैं था, फिल माजी या कुंतु, अगरचे मैं था, लमीन साखिरीन, अलबत्ता मजाक करने वालों में से। मेरा रवैया तो बस मजाक करने वाला था, मैं तो अंबिया रसूल का, तालीमात का, दीन इस्लाम से जुड़ी चीजों का, मैं तो मजाक उड़ाया करता था। आप जरा गौर कीजिए, तदब्बुर कीजिए, बाज़ औक़ात दुनिया का कोई काम होता है, यानी दुनिया का काम जिसके बगैर आपकी जिंदगी चल रही है, आपका मामूलाते जिंदगी बड़े अच्छे से चल रहे हैं, लेकिन फिर भी आप कितनी हसरत करते हैं कि काश फुला वक्त के अंदर ये जो डिसीजन मैंने किया ये ऐसा ना होता। तो यानी बाज़ औक़ात वो हसरत ऐसी होती है कि इंसान की नींदें बर्बाद हो जाती हैं। बताइए ऐसा होता है या नहीं? मतलब इंसान जब सोचता है तो उसका सुकून बर्बाद हो जाता है उस हसरत की वजह से, हालांकि उस हसरत यानी वो काम जो नहीं हुआ होता या कोई काम हो गया होता है उसके बगैर सब कुछ सही चल रहा है, लेकिन इस हसरत को महसूस कीजिए, ये वाली जो हसरत है, क्योंकि इस हसरत के बाद वापिस पलटने का कोई रास्ता नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह का अजाब आ चुका है। अल्लाह होगा। तो कयामत के नामों में से एक नाम है यौमुल हसरा। बताइए जी, कयामत के नामों में से एक नाम क्या है? यौमुल हसरा। क्यों? क्योंकि ये हसरत का दिन होगा। इस दिन जो कमी कोताही करने वाले लोग हैं वो हसरत करेंगे। तो अल्लाह से दुआ किया करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें उस दिन की हसरत से महफूज रखे, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें दुनिया के अंदर, ये दुनिया आखिरत की खेती है, इस दुनिया के अंदर हमें वो बोने की तौफीक अता करे जिसे आखिरत के दिन हम खुशी के साथ काट सकें, आखिरत के दिन हमें हसरत करने वालों में से अल्लाह ना बनाए। चलते हैं जी सवर नंबर 465 की तरफ, जिस पर आयात 57 से लेकर 64 तक है। औ तकूला मोनस है, काल यकूलू से यकूलू, तकूलू नफ्स की तरफ लौट रहा है। अरबी जुबान में नफ्स मोनस इस्तेमाल होता है। औ तकूला, या कहे मतलब नफ्सुन, या कोई जान कहे, क्या कहे? लौ अन्नल्लाह हदानी, अगर अल्लाह ने मुझे हिदायत दी होती, लकुंतु मिनल मुत्तकीन, तो अलबत्ता मैं होता मुत्तकीन में से। मतलब वो कियामत के दिन फिर बाज़ लोग ये उज़र पेश करेंगे कि जो हमें अल्लाह ने नहीं हिदायत दी, अगर अल्लाह हिदायत देता तो हम मुत्तकीन में से होते। ये दूसरी, तीसरा क्या करेंगे जी? पहला हसरत आ गया, दूसरा ये एतराज़ आ गया कि अल्लाह ने मुझे हिदायत नहीं दी तो इस वजह से मैं ये अमल नहीं कर सकता, अल्लाह अगर हिदायत देता तो मुत्तकीन में से होता। तीसरा, औ तकूला, या कोई नफ्स कहे, हीन तरल अदाबा, जब वो अजाब को देखेगी, क्या कहे जी? लौ अन्न ली कर्रतन, लौ अन्न ली, अगर होता मेरे लिए कर्रतन, वापिस पलटना, अगर होता मेरे लिए वापिस पलटना, कर्रा का मतलब दोबारा, अगर होता ना मेरे लिए दोबारा, मतलब दोबारा दुनिया में जाना, फअकून मिनल मुहसिनीन, तो मैं जरूर हो जाऊंगा एहसान करने वालों में से। अगर मैं दुनिया में अब वापिस जा सकूँ ना, तो मैं एहसान होते हैं नेकी का सबसे आला दर्जा, तो मैं उस आला दर्जे वालों में से होऊंगा। अल्लाह हू अकबर।
बला क्यों नहीं। कज्जात का आयाती तहकीक आई थी तेरे पास मेरी आयात। फकज्जबता बिहा तूने उनको जुटला दिया। वस्तकबरता और तूने तकबर किया। वकुंता मिनल काफिरीन और तू काफिरों में से था। दुनिया में तेरे पास मेरी आयात भी आई तूने उनको जुटला दिया तकबर किया और तू काफिरों में से हो गया। तो आज कैसे तू कह रहे हैं कि काश के मैं वापिस पलट सकता। अल्लाह वह यौम कयामती और कयामत के दिन तरल्लदीना कज़बू अलल्लाह तरल्लदीना आप देखेंगे उन लोगों को कज़बू जिन्होंने झूठ बांधा अलल्लाह अल्लाह पर। कयामत के दिन आप उन लोगों को देखेंगे जो अल्लाह पर झूठ बांधते थे दुनिया में। वुजूहुहुम मुसवद्दा उनके चेहरे सियाह होंगे उनके चेहरे बिल्कुल सियाह होंगे। अलैसा फी जहन्नम क्या नहीं है जहन्नम में मस्वन ठिकाना लिल मुतकब्बिरीन तकबर करने वालों का। क्या जहन्नम में तकबर करने वालों का ठिकाना नहीं है। तो जवाब क्या है जी अलैसा का जवाब भला क्यों नहीं जहन्नम ही मुतकब्बिरीन का ठिकाना है। जहां पर वईद का जिक्र होता है अल्लाह के अजाब का जिक्र होता है वहीं पर अल्लाह की रहमत का जिक्र भी होता है। कामयाब होने वाले ग्रोह का भी जिक्र होता है। फरमाया وَيُنَجِّ اللَّهُ और अल्लाह निजात देगा उन लोगों को जिन्होंने तकवा इख्तियार किया بِمَفَازَتِهِمْ उनकी कामयाबी के सबब जो दुनिया में उनके अमाल थे और आखिरत के दिन अल्लाह ने उनके नामा अमल उनके दाएं हाथ में दिए कामयाबी का सर्टिफिकेट दिया उनकी मफाजा फौज उर्दू में जो फौज आप कामयाबी के लिए इस्तेमाल करते हैं ना तो मफाजा उसी से है कि उनकी कामयाबी के सबब अहले तकवा को अल्लाह रब्बुल इज्जत निजात देगा। मतलब जिस अजाब के अंदर वो मुबतला होंगे जहन्नम वाले अल्लाह अहले तकवा को उस अजाब से निजात देगा। नज्जा युनज्जी अल्लमा युअल्लिमु से कमजोर फे ला यमस्सुहुमुस्सू नहीं छुएगी उन्हें कोई बुराई कोई तकलीफ उन्हें नहीं पहुंचेगी। वलाहुम यहज़नून और ना ही वो गमगीन होंगे। अल्लाहु खालिकु कुल्ली शैइन अल्लाह हर चीज का पैदा करने वाला है। वहू अला कुल्ली शैइन वकीन और वो अल्लाह हर चीज पर कारसाज है। वो अल्लाह हर चीज का पैदा करने वाला है हर चीज पर वो कारसाज है। लहू मकालीदुस समावाति वल अर्द उसी अल्लाह के लिए है आसमानों और जमीन की चाबियां जमीन और आसमान की चाबियां उसी अल्लाह के लिए है मकालीद। वल्लज़ीन कफरू और वो लोग जिन्होंने कुफर किया भी आयातिल्लाह अल्लाह की आयात के साथ उन्होंने अल्लाह की आयात का इनकार किया कुफर किया उलाइका हुमुल खासिरून तो यही वो लोग हैं खसारा पाने वाले। कुल कह दीजिए अफा गैर अल्लाही क्या पस अल्लाह के अलावा तामुरूनी तुम मुझे हुक्म देते हो अबुदू के मैं इबादत करूं। अय्युहल जाहिलून जाहिलो ए जाहिलो क्या तुम मुझे अल्लाह के अलावा दूसरों की इबादत करने की दावत देते हो। अमरा यामुरू हुक्म देना असल में था तामुरूना तुम हुक्म देते हो नी मुझे तो दोनों नूनों को मिलाकर एक कर दिया गया तामुरूनी तुम हुक्म देते हो मुझे क्या हुक्म अबुदू कि मैं इबादत करूं गैर अफा गैर अल्लाह के अलावा समझे ना इबादत को आप अबुदू मैं इबादत करूं किसकी गैर अल्लाह अल्लाह के अलावा मैं इबादत करूं दूसरों की क्या तुम इस चीज का मुझे हुक्म देते हो ए जाहिलो। वलकद ओहिया इलैका और अलबत्ता तहकीक आपकी तरफ वही की गई है ना सिर्फ आपकी तरफ बल्कि वह इलल्लज़ीन मिन क़ब्लिका और उनकी तरफ जो आपसे पहले थे क्या वही की गई लइन अशरकता आपकी तरफ भी और पिछले अंबिया रसूल की तरफ भी ये वही की गई लइन अशरकता के अगर अलबत्ता अगर आपने शिर्क किया लयहबतन अमलुका तो आपके अमल भी अकारत चले जाएंगे जाया हो जाएंगे। वला तकुनन्ना और अलबत्ता जरूर हो जाएंगे मिनल खासिरीन खसारा पाने वालों से। अल्लाह हू अकबर किस कदर ये इस आयत के अंदर बड़ी वईद है
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ بھی شرک کریں تو آپ کے اعمال بھی، تو پھر ایک عام امتی کیسے اللہ رب العزت کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک ٹھہراتا ہے اور پھر وہ یہ امید رکھتے کہ اس کا رب اسے معاف کرے گا؟ اللہ بل اللہ فاعبد، بلکہ اللہ کی ہی فاعبد عبادت کریں، بلکہ اللہ کی ہی عبادت کریں، وکم من الشاکرین اور ہو جائیں شکر کرنے والوں میں سے۔ یہ وہ آیت کریمہ ہے جس کا آگے میں نے جس کو کوٹ کیا تھا، وما قدر اللہ حق قدره، وما قدر اللہ، اور انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی، انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی، حق قدره، جیسے اللہ کی قدر کرنے کا حق تھا۔ حالانکہ اللہ کی شان کیا ہے، والارض جميعا، اور زمین ساری کی ساری، قبضته، اس کی مٹھی میں ہے، اس کی قوت تو یہ ہے، اس کی قدرت تو یہ ہے کہ زمین ساری کی ساری اس کی مٹھی میں ہے، یا زمین ساری کی ساری اس کی مٹھی میں ہوگی یوم القیامت، قیامت کے دن، قیامت کے دن زمین اللہ کے قبضہ میں ہوگی، والسماوات، اور آسمان مطویات، لپیٹے جائیں گے، بیمین ہی، اس کے دائیں ہاتھ، قیامت کے دن آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپیٹے ہوئے ہوں گے۔ سبحانہ، وہ اللہ پاک ہے، وہ تعالی، اور وہ بلند و بالا ہے، عما یشرکون، اس سے جو وہ شرک کرتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں اللہ کی مٹھی کا ذکر ہے، قبضہ، اور بیمین اللہ کے دائیں ہاتھ کا ذکر ہے۔ اللہ رب العزت کی یہ صفات ہم ثابت کریں گے جیسے قرآن میں آئی، لیکن ہم ان کی تشبیہ بیان نہیں کریں گے۔ کیسے ہے اللہ کا ہاتھ؟ کیا انسانوں جیسا نہیں؟ کیسے ہے؟ جیسے اللہ کی شان کے لائق ہے۔ اللہ کے ہاتھ کا ذکر ہے، ہاں ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کے ہاتھ ہیں، کیسے ہیں؟ واللہ عالم، جیسی اس کی شان کے لائق ہے۔ مخلوق جیسے ہے؟ نہیں، تشبیہ بیان نہیں کریں گے، کیونکہ اللہ نے فرمایا لیس کمثلہ شیء، اس کے مانند کوئی چیز نہیں ہے، وہ السمیع البصیر، اور وہ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ کی صفات کے بارے میں یہ والی بات پہلے بھی کئی اسباق کے اندر گزر چکی ہے۔ قرآن مجید کا صفحہ نمبر 464 ہے، 24واں پارہ ہے، جس میں آیات 68 سے لے کر 74 تک ہیں، اور ہمارا یہ آلموسٹ آخری پیج ہے، بس اس کے بعد ایک آیت بچے گی اگلے پیج سے، آج کا ہمارا یہ 5واں پیج ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا قیامت کے دن کے ایک منظر کو پیش کیا، تو دیکھ لیجئے مکی صورتوں کے موضوعات پر بڑا غور کیا کریں، ان میں اللہ کی عبادت کی دعوت ہے، شرک کی نفی ہے، شرک کا رد ہے، قیامت کے دن کا تذکرہ ہے، قرآن پر ایمان، مشرقین مکہ کا قرآن یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے کا بیان ہے، یہ ساری چیزیں مکی صورتوں کے موضوعات ہیں۔ فرمایا وَنُفِخَ فِي الصُّور، اور سور کے اندر پھونک دیا جائے گا، سور کے اندر پھونک دیا جائے گا، قیامت کے دن دو سور پھونکے جائیں گے، فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ، جو کچھ آسمانوں میں ہیں، صَعِقَ، صَعِقَ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بے ہوشی میں چلے جائیں، یعنی ایسی حالت میں چلے جانا جس حالت میں انسان اپنے ہوش و حواس میں برقرار نہ رہے، تو بے ہوشی میں چلے جائیں گے، من فی السماواتی، جو کچھ آسمانوں میں ہے، مطلب اللہ کے فرشتے، وہ من فی الارضی، اور جو زمین میں ہے، جو زمین میں ہے وہ، اور جو آسمانوں میں ہے وہ، بے ہوشی کی حالت میں چلے جائیں گے، الا من شاء اللہ، مگر وہ جسے اللہ چاہے گا۔ یہ پہلا نفخہ ہوگا، پہلا نفخہ ہوگا جس سے سب کیا ہو جائیں گے؟ بے ہوش ہو جائیں گے، گر پڑیں گے۔ دوسرا، ثم، پھر نفخ فیہ اخرى، پھر اس کے اندر دوسری مرتبہ پھونکا جائے گا، فاذا ہم قیام ینظرون، تو پھر وہ کھڑے ہو جائیں گے، ینظرون، دیکھنے لگیں گے، پھر وہ کھڑے ہو کر دیکھنا شروع ہو جائیں گے، بولے پھر وہ کھڑے ہو کر کیا کریں گے؟ دیکھنا شروع ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ جی، قائم کی جمع ہے قیام، تو دو دفعہ جو سور پھونکا جائے گا، پہلی مرتبہ سب بے ہوشی میں چلے جائیں گے، اور دوسری مرتبہ سب اٹھ کھڑے ہوں گے، حتیٰ کہ دوسری مرتبہ جو سور پھونکا جائے گا، اس سے مردے بھی اپنی قبروں سے نکل آئیں گے۔
मजीद क्या होगा जी, वो अशरकतिल अर्द, और जमीन रोशन हो जाएगी, बी नूरी रब्बीहा, अपने रब के नूर से, जमीन रोशन हो जाएगी अपने रब के नूर से। वुदिअ अल किताब, किताब को रख दिया जाएगा, किताब को रख दिया जाएगा, मतलब वो जो नामा अमाल वगैरह है उनको रख दिया जाएगा। वह जी अबिन नबी ही, जा आ से फेल मजहूल है, जी आ लाया जाएगा, बिन नबी ही नबियों को, नबियों को भी हाजिर किया जाएगा, वह शोदा और गवाहों को, तमाम गवाहों को, अंबिया को भी वहां पर जमा कर लिया जाएगा। वह कुदिया बैनहुम बिलहक, कुदिया भी फेल मजहूल है, और फैसला कर दिया जाएगा बैनहुम उनके दरमियान बिलहक हक के साथ, वहुम ला युज़लमून, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा, उनके दरमियान हक पर मबनी फैसला कर दिया जाएगा, वहुम ला युज़लमून, उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। वुफियत कुल्लु नफ्सिन, और हर जान को पूरा पूरा दे दिया जाएगा, मा अमिला, जो उसने अमल किए होंगे, किसी जान ने जो अमल किए होंगे उसे उनके अमाल का बदला पूरा पूरा दे दिया जाएगा। वहुवा अअलमु, और वो अल्लाह ज्यादा जानता है, किसको, बिमा यफालून, जो वो करते हैं, जो उनके अमाल है अल्लाह उनको ज्यादा जानता है। मतलब यहां पर जो किताब होगी या उनके नामा या माल होंगे या जो लिखा हुआ सामने आ जाएगा, इसका यह मतलब नहीं है नाउज बिल्ला कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके अमाल से नावाकिफ है, बल्कि अल्लाह जानता है, लेकिन ये अल्लाह का एक कानून है, एक प्रोसीज है, जिससे अल्लाह ने तमाम बंदों को गुजारना है। अल्लाह वो आयात आ गई हैं जिन आयात की वजह से इस सूरत का नाम सूरत जुमर रखा गया, जिन आयात की वजह से इस सूरत का नाम सूरत जुमर रखा गया। जुमर असल में मुख्तलिफ ग्रोहों को कहते हैं, जुमरत उनकी जमा जुमरा, एक ग्रोह या जुमर ज्यादा ग्रोहों को कहते हैं, कई एक ग्रोह हों तो अरबी जुबान में उनको जुमर कहते हैं। क़यामत के दिन जो लोग होंगे वो दो ग्रोहों के अंदर होंगे, या तो वो काफिर होंगे अल्लाह का इनकार करने वाले, या वो अहले ईमान होंगे। तो काफिरों को कैसे चलाया जाएगा और अहले ईमान को कैसे चलाया जाएगा, फरमाया वसी का, वह का मतलब है और सी का चलाया जाएगा, और चलाया जाएगा किसको चलाया जाएगा जी, अल्लदीना कफर, वो उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया। अच्छा, सा का यसूकू से फेल मजहूल है सी का, जिस तरह काल यकूलू से है कीला, कहा जाए, कहा गया, तो वसी का और कहा जाएगा, वसीका और चलाया जाएगा, अल्लदीना काफरू, उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया, कहाँ चलाया जाएगा, इला जहन्नम, जहन्नम की तरफ, जुमरा ग्रोहों की शक्ल में, मुख्तलिफ टोलियों और ग्रोहों की शक्ल में उनको जहन्नम की तरफ चलाया जाएगा। हत्ता, यहाँ तक के, इदा जाऊ, जब वो आएंगे, हा इस जहन्नम में, जहन्नम चूंकि अरबी जुबान में मोनस इस्तेमाल होता है, तो इस वजह से हा, जब वो इस जहन्नम में आएंगे पहुँचेंगे, फुतिहत अबवाबुहा, बाब उनकी जमा अबवाब, उसके दरवाज़ों को खोल दिया जाएगा, जहन्नम के दरवाज़ों को खोल दिया जाएगा। वक़ाल लहुम, और कहेगा उनसे, खजनतुहा, जहन्नम का दरोगा, जहन्नम पर जो जिस फरिश्ते की ड्यूटी है, निगेबान, खजनतु जहन्नम, वो उन्हें कहेगा, क्या कहेगा जी, उनसे पूछेगा, अलम यातिकुम, क्या नहीं आए तुम्हारे पास, देखिए फेल माजी फिर है, फेल मुजारे था, याति लम आया, एक तो उसने आखिर से या को गिरा दिया, असल में था याति, दूसरा उसे फेल माजी में ले गया, नफी में ले गया, अलम यातिकुम, क्या नहीं आए तुम्हारे पास, रुसुलुम मिनकुम, तुम में से रसूल, यतलून अलैकुम, वो तिलावत करते तुम पर, आयात रब्बिकुम, तुम्हारे रब की आयात को, वयुनज़िरूनकुम, और डराते तुम्हें, लिक़ा यौमिकुम, तुम्हारे इस दिन की मुलाकात से, हाज़ा, ये तुम्हारा, ये जो आज का दिन है, इस दिन जो तुम्हारी अल्लाह से मुलाकात होनी थी, अल्लाह के सामने तुमने पेश होना था, रसूल तुम्हें उससे डराते, तुम पर अल्लाह की आयात तिलावत करते, क़ालू, वो जहन्नमी कहेंगे, बला, क्यों नहीं, क्योंकि सवाल था अलम, इस्तेफ़ाम और नफी, क्या नहीं आए, तो जवाब है भला, क्यों नहीं आए थे रसूल, क्यों नहीं, वो वलाकिन, और लेकिन, हक़त साबित हो गई थी, कलिमतुल अज़ाबी, अज़ाब की बात, अलल काफिरिन, काफिरों पर रसूल आए थे, लेकिन काफिरों पर अज़ाब की
बात ये लिखी जा चुकी थी, साबित हो चुकी थी। क़ीला, कहा जाएगा, उदखुलू, दाखिल हो जाओ, अबवाब जहन्नमा, जहन्नम के दरवाज़ों में, खालिदीन फीहा, हमेशा हमेशा उसमें रहो, फबिसा, पस कितना बुरा है, मस्वल मुतकब्बिरीन, तकब्बुर करने वालों का ठिकाना, तकब्बुर करने वालों का ठिकाना किस कदर बुरा है। तो पता चला जैसे जन्नत के एक से ज़ायद दरवाजे हैं, बिल्कुल इसी तरह जहन्नम के भी दरवाजे हैं, क्योंकि जमा का लफ्ज आया अबवाब जहन्नम, अबाब नहीं अबवाब, जहन्नम के दरवाजों में दाखिल हो जाओ। अल्लाह اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفسق واللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم। اے اللہ ہم پہلے کفر اور گناہوں سے تیری پناہ میں آتے ہیں اور اے اللہ اس کے بعد عذاب قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے اللہ تیری پناہ میں آتے ہیں۔ یہ پہلا گروہ تھا کفار کا جنہیں جہنم کی طرف ان گروہوں کو چلایا جائے گا، یہ وعید تھی۔ اب بشارت سنیے جی، وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا اللَّهُمَّ اجْعَلْنَا مِنْ هَؤُلَاءِ، اے اللہ ہمیں بھی ان لوگوں میں سے بنا دے۔ وَسِيقَ، اور چلایا جائے گا، الَّذِينَ اتَّقَوْا، وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا یا جو ڈر گئے، ربہم اپنے رب سے، جو لوگ اپنے رب سے ڈر گئے انہیں چلایا جائے گا، الل جنتی، جنت کی طرف، زمرہ، گروہوں کی شکل میں، اہل تقوی کو جنت کی طرف گروہوں کی شکل میں چلایا جائے گا، حتی یہاں تک کہ اذا جاؤوہا، جب وہ اس میں آئیں گے، جنت میں آئیں گے، اہل تقوی کو جنت کی طرف چلایا جائے گا گروہوں کی شکل میں، یہاں تک کہ جب وہ جنت میں پہنچیں گے، وفتحت ابوابہا، جنت کے دروازوں کو کھول دیا جائے گا، وقال لهم خزنتها، اور جہنم کا جو نگہبان، سوری جنت کا جو نگہبان ہے، خزنت جنت، جنت کا جو دروغہ ہے، جنت کا جو نگہبان ہے، وہاں پر جس فرشتے کی ڈیوٹی ہوگی جنت کے دروازوں پر، وہ خزانہ، وہ نگہبان ان سے کہے گا، کیا کہے گا جی؟ کفار سے تو انہوں نے کہا تھا نا، الم یاتیکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم هذا، لیکن اہل جنت سے وہ کیا کہے گا؟ سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، طیب تم، بہت اچھے تم ٹہرے، طابہ سے ہے نا، مدینہ طیبہ بھی پاک، مطلب طیب تم، بڑی پاکی والی زندگی تم نے گزاری، فدخلوها، داخل ہو جاؤ اس جنت میں، خالدین، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ تو دعا کیا کریں اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی عذاب والی آیت پر ہوتے تو ٹہر کر اللہ سے عذاب کی پناہ طلب کیا کرتے، اور جب بھی کسی رحمت والی آیت پر ہوتے تو ٹہر کر اللہ رب العزت سے اس رحمت کا سوال کیا کرتے۔ وقالو، اور وہ جنتی کہیں گے، الحمدللہ الذی، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے، صدقنا وعدہ، ہم سے اپنے وعدے کو سچا کر دکھایا، جو اللہ نے ہم سے وعدہ کیا تھا اللہ نے اس کو سچ کر دکھایا، وَأَوْرَثَنَا وَأَوْرَثَا، اور اس نے وارث بنا دیا نا ہمیں، اور اس نے وارث بنا دیا ہمیں، الارض، زمین کا، اور اس اللہ نے ہمیں زمین کا وارث بنا دیا، نَتَبَوَّأُ، ہم جگہ پکڑے، من الجنت، جنت سے، حَيْثُ نَشَاء، جہاں سے ہم چاہیں، جہاں سے ہم چاہیں جنت میں ہم جگہ پکڑے، مطلب جہاں ہمارا دل کرے ہم اس کو اپنی ملکیت میں لیں، ہم اس کے وارث بنے جنت کے۔ فنعما، کتنا اچھا ہے، اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا اجر، عمل کرنے والوں کا اجر کتنا اچھا ہے۔ دیکھیں نعما کا مطلب ہے کتنا اچھا ہو، اور اس کا اپوزٹ کیا تھا؟ بئس، پیچھے جدھر اہل جہنم کا ذکر تھا تو وہاں پر آیا تھا بئس مثوى المتکبرین، تکبر کرنے والا ٹھکانہ کتنا برا ہے، یہاں پر اہل جنت ہے تو نعما اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا، مطلب اچھے اعمال کرنے والے کا بدلہ کس قدر اچھا ہے۔ اہل جنت کی شان دیکھیے، وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ، اور آپ دیکھیں گے فرشتوں کو، حَافِّينَ، حَافِّينَ کا مطلب کہ جی وہ ڈانپے ہوئے ہوں گے، وہ ان کے جنتیوں کے ارد گرد حلقہ بنائے ہوئے ہوں گے، مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ، عرش کے،
अर्श के इर्द गिर्द, और फरिश्तों को आप देखेंगे हाफीना हल्का बनाए हुए, कहां पर? मिन हौलिल अर्श, अर्श के दाएं बाएं। मतलब जिस तरह हमने पीछे पढ़ा कि फरिश्ते अहले जन्नत को भी सलाम करेंगे, यहां पर आयत 75 में जिन फरिश्तों का जिक्र है मलाइका का, ये वो फरिश्ते हैं जो अल्लाह के अर्श के इर्द गिर्द हल्का बनाए हुए हों। क्या कर रहे होंगे जी? युसब्बिहून बिहम्दि रब्बिहिम, अपने रब के हम के साथ तस्बीह कर रहे होंगे। वकुदिया बैनहुम बिलहक, उनके दरमियान फैसला कर दिया जाएगा हक के साथ। मतलब अल्लाह के जो मखलूक है उनके दरमियान क़यामत के दिन जिन्नों इंस के दरमियान हक पर मबनी, हक से मुराद यहाँ अदलो इंसाफ है, अदलो इंसाफ पर मबनी फैसला कर दिया जाएगा। वकीला, और कहा जाएगा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो कि रब्बुल आलमीन है, तमाम जहानों का पालने वाला है, पैदा करने वाला है, मलकियत रखने वाला है, रिस्क देने वाला है। यहाँ पर इस आयते करीमा में जो बड़ी खूबसूरत चीज़ है वो ये चीज़ है जो आप सूरतुल बकरा से पढ़ कर आ रहे हैं कि फरिश्तों ने अल्लाह से कहा था अल्लाह नहनु नुसब्बिहु बिहम्दी का, नहनु नुसब्बिहु, अल्लाह हम तेरी तस्बीह बयान करते हैं बिहम्दी का, तेरी तारीफ के साथ, अल्लाह हम तेरी हम्द के साथ तेरी तस्बीह बयान करते हैं। तो पता चला ये जो ये वाला जिक्र है ना जिसमें अल्लाह की तस्बीह भी होती है, मतलब अल्लाह की पाकी भी होती है और अल्लाह की हम्द अल्लाह की तारीफ भी होती है, ये फरिश्तों का जिक्र है, ये फरिश्तों का जिक्र है। आप जब कहते हैं ना सुभानअल्लाही व बिहम्दिही, ये फरिश्तों का जिक्र है। आप जब रुकू में कहते हैं सुभानअल्लाह, सुभान रब्बी अल अज़ीम, सजदे में कहते हैं सुभान रब्बी अल आला, ये फरिश्तों का जिक्र है क्योंकि इसमें तस्बीह भी है और इसमें अल्लाह की हम्द भी है। तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मु सालिहात। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से हमने सूरत ज़ुमर को मुकम्मल किया। आने वाले लेक्चर में इंशाल्लाह सूरत गाफिर या जिसका दूसरा नाम सूरत मुमिन है वहाँ से इंशाल्लाह आगाज़ करेंगे। अल्लाह हमें तौफीक अता करे अच्छा सीखने और कोर्स से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए। आप रोज़ाना का सबक दोहराइए, साथ साथ लिखिए, नोट्स मुकम्मल कीजिए, जो पढ़ते हैं उसे किसी को पढ़ाने की कोशिश कीजिए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।